ये वेरियस एलर्जिक कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे रनिंग नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज, इचिंग, स्किन रिएक्शन टू बाइट्स एंड स्टिंगिंग, कंजंक्टिवाइटिस। प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन। सिट्रीजिन टैबलेट एक ग्रुप ऑफ मेडिसिन को बिलोंग करती है जिसे एंटीहिस्टामिन्स कहते हैं। ये हमारे बॉडी में केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन के इफेक्ट को ब्लॉक